अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। दोस्तों आज हमारे पास सेट है सैमसंग का J5 और ये वेरीफाई योर अकाउंट के ऊपर ठहरा हुआ है FRP आईडी के ऊपर। ये आज मैं आपको रिमूव करके दिखाऊंगा विदाउट पीसी। सबसे पहले आपने वाईफाई को कनेक्ट कर लेना है और ये आपने टॉक बैक को ऑफ़ कर लेना है। होम बटन को आप 3 दफ़ा प्रेस करेंगे तो यहाँ से टॉक बैक ऑफ हो जाएगी, या आपने इस सेटिंग से टॉक बैक को ऑफ़ कर लेना है। अगर आपके सेट के अंदर टॉक बैक लगी हो तो आप इसको ऐसे ऑफ़ कर सकते हैं। इसके बाद ये चला जाएगा, मैं आपको चेक करवा देता हूँ, वेरीफाई योर अकाउंट के ऊपर ये आ जाएगा। आपने यहाँ से इसे मुकम्मल बैक कर लेना है। वाईफाई वाली सेटिंग के ऊपर आपने आ जाना है। आपने यहाँ से मैं आपको दिखा देता हूँ, आपने मोर के ऊपर आ जाना है, ऐड नेटवर्क के ऊपर आपने आ जाना है। इधर आपने कुछ भी डायल कर देना है और इसे आपने प्रेस कर लेना है। इस ऑप्शन को आपने क्लिक कर लेना है। जैसे ही आप इसे क्लिक करेंगे तो ये गूगल ऑन हो जाएगा। यहाँ से आपने गूगल क्रोम लिख लेना है। क्रोम लिखेंगे तो यहाँ से आपने क्रोम को ओपन कर लेना है और इधर आपने वेबसाइट का नाम लिख लेना है राइज़ रोम। इसे आपने सर्च कर लेना और इस वेबसाइट को आपने ओपन कर लेना है। दोस्तों आपने ये दोनों APK फ़ाइल इनको आपने डाउनलोड कर लेना है, ठीक है। आपने एंड्रॉयड 6 को डाउनलोड कर लेना और यहाँ से आपने FRP बाईपास APK को डाउनलोड कर लेना और यहाँ से आपने इनको ओपन कर लेना है और यहाँ से आपने गूगल अकाउंट मैनेजर को इसे इंस्टॉल कर लेना है। इसके बाद आपने FRP बाईपास APK को इंस्टॉल कर लेना और इसे ओपन कर लेना है, ठीक है। इधर आपने कोई भी न्यू जीमेल आईडी इंटर कर लेनी है और इसको इंटर करके आपने बैक कर लेना है कंप्लीट, ठीक है। आगे आपने वीडियो को स्टेप बाय स्टेप देख लेना है।